नमस्ते दोस्तों। नमस्ते दोस्तों, न्यू ब्लॉग। हाँ, वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग। तो कैसे हो आप सब? हम ये खा रहे हैं, ये है जुजुबी। इसे कहते हैं जुजुबी इन इंग्लिश। हाँ, जुजुबी कहते हैं। हाँ, हमारे भाषा में क्या कहते हैं? बगरी। बगरी। हाँ, बगरी कहते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हो? न्यू ब्लॉग वीडियो। तो अभी टाइम 3:43 बज चुका है। हम अभी यहाँ पर बैठकर, इतना अच्छा जगह है यहाँ पर बैठकर ये जुजुबी फ्रूट क्या करे? खा रहा है। यस। बहुत अच्छा है। उसका खट्टा खट्टा टेस्ट चिली के साथ बहुत अच्छा लगता है। खाओ। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा बहुत खट्टा है गाइस। है जो है वो बहुत खट्टा है। बहुत खट्टा है गाइस। दोस्तों आज का डेट है 20। आज का तारीख कितना है? 25 गाइस। आज का डेट है 25 जनवरी 2023। आज हम कर क्या एंजॉय खा रहा है और एंजॉय कर रहा है। यस। बहुत अच्छा है। हम तोड़ के लाया था गाइस, इसे तोड़ के लाया था मौसी के घर से। और अभी हम नमक लेकर और मिर्चा लेकर क्या खा रहा है। यस। या देखो सूरज भी। तुम कितना खा सकोगे? कितना? ये देखो ये क्या खा रहा है? चिली खा रहा है, चिली। बहुत चिली खा सकता है ये। देखो एक एक घुसा लिया मुंह में। और तुम देखो ये भाई साहब भी। उसका टांग इतना लंबा लंबा है। कैसा है? खट्टा है कि नहीं? खट्टा है? गोखै नंगौ नङा? गोखै नंगौ? दोस्तों ये नमक और ये है चिली। जो खाएगा वो जीतेगा और जो हारा उसको इस गड्ढे में फेंक डालेगा। चलो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 A few moments later. बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब ठोक दो। यो हनी सिंगर। मेरा नाम है आयन। कभी धोखा नहीं देखा। वाओ। धोखा दे नहीं सकता मैं। हाँ। आयन। दोस्तों हमारा ये ब्रदर, मेरा जो ये भाई है, कजन ब्रदर, ये रैप भी कर लेता है। बहुत टैलेंटेड है ये लड़का। ये आप लोगों को रैप करके दिखाएगा। तो लेट्स स्टार्ट। चलो। मेरा नाम है आयन। कभी धोखा नहीं सकता लड़की को। आयन। धोखा तो देता ही नहीं सकता। धोखा कैसे देगा भाई? धोखा तो नहीं देगा। A few moments later. तो दोस्तों व्लॉग को यहीं पर क्या एंड करता हूँ। क्या आप लोग भी मेहनत से ब्लॉग क्या बनाता हूँ, कभी लागे नहीं ठोक देते यार। क्या हो गया तुम? अच्छे से ठोक दो। गुस्सा आ रहा है मुझे। अच्छा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग भी ऐसा ही एंजॉय करता है, साथ में बैठ के ऐसा ही कुछ फ्रूट्स खाता है कि नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर देना। कभी दोस्तों से पार्टी करा है कि नहीं? करा है तो लाइक तो देना। नहीं खाया तो सब्सक्राइब ठोक देना। हाँ दोस्तों डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल। ब्लॉग लाइक सब्सक्राइब ठोक दो। हाँ बाय करो सब लोग। ये देखो गिर गया गत्ते में गिर गया।
ब्रदर गड्ढे में गिर गया। उठो उठो। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। बाय बाय। बाय करो सब लोग। बाय करो सब लोग। बाय। 1 2 3। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है। देखो दोस्तों ये मुर्गा गैंग अब जाने वाला है घर में। बाय बाय दोस्तों। देखो ये मुर्गा गैंग है। बाय बाय। ये पूरा मुर्गा गैंग है, इसलिए सबका साइकिल सेम है। बाय बाय। बाय बाय। चलो रिया चलो चलो चलो।